एक पुलिस वाले को एक दिन किसी लाल बत्ती इलाके में उसका अपना ही बेटा रंगे हाथों मिल गया। उसने उसको बहुत डांटा और फिर समझाया, तुम नहीं समझते हो कि एड्स कितनी खतरनाक बीमारी है और अगर तुमको लग गई तो नौकरानी को लग जाएगी, नौकरानी को लग गई तो नौकर को पकड़ लेगी, नौकर को हो गई तो तुम्हारी पड़ोसन को पकड़ लेगी और अगर उसको लग गई तो पूरे मोहल्ले में कोई ना बचेगा, समझे? No, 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 no. फ्रेंड, तुमको दो लड़कियां प्रपोज करें तो तुम किससे शादी करोगे? पप्पू, दोनों की कुश्ती करवाऊंगा, जो हारेगी उससे। फ्रेंड, क्यों? पप्पू, क्योंकि शादी के बाद वो मुझे कम पीटेगी। कौवे ने मटके से पूछा, तुम आग में तपाके बनाए जाते हो, फिर भी इतनी गर्मी में अपने अंदर पानी कैसे ठंडा रखवाते हो? मटके ने बहुत सुंदर उत्तर दिया, पानी पी ले चुपचाप, ज्यादा वकील मत बन काले कौवे। ट्रैफिक पुलिस, स्टॉप स्टॉप, तुम्हारी हेडलाइट काम नहीं कर रही, वो बंद है। संता, जल्दी से हट जाओ, ब्रेक्स भी काम नहीं कर रही हैं। एक आदमी का क्रेडिट कार्ड चोरी हो गया, लेकिन उसने पुलिस में रिपोर्ट नहीं लिखवाई। क्यों? क्योंकि चोर उसकी पत्नी से कम पैसा खर्च कर रहा था। पुलिस इंस्पेक्टर प्रेम सुख से, आप बहुत अच्छे इंसान हो, बेल्ट पहनकर ड्राइव कर रहे हो, इसी खुशी में आपको 5,000 का इनाम दिया जाता है, आप इसका क्या करोगे? प्रेम सुख बोला, मैं सबसे पहले इन पैसों से अपना ड्राइविंग लाइसेंस बनवाऊंगा। दद्दू, पुलिस रिपोर्ट लिखने से क्यों कतराती है? असल में वह आपको वकील और कचहरी के चक्करों से बचाती है, इसलिए। No, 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 no. एक मनुष्य ने देखा कि यमराज उसके घर आए हुए हैं। उसने पूछा, कैसे आना हुआ साहब? यमराज कहने लगा, मैं तुम्हारे लिए आया हूँ। मनुष्य ने कहा, क्यों? मैं तो स्वस्थ हूँ, मेरी उम्र भी नहीं हुई है। यमराज ने कहा, तुम अपना फोन बिना लॉक किए घर में छोड़ आए हो और वो तुम्हारी पत्नी के हाथ लग चुका है। मनुष्य, तो फिर चलिए, रुके किस लिए हैं? संता हेलमेट पहनकर घर से बाहर निकला। रास्ते में पुलिस वाले ने रोका, बोला, निकाल 1,000 रुपए। संता बोला, पर मैंने तो हेलमेट पहन रखा है। पुलिस वाला बोला, वो तो ठीक है, पर साले स्कूटर कहाँ है? एक साहब ने थाने में चोरी की रिपोर्ट लिखवाते हुए कहा, इंस्पेक्टर साहब, चोर कल रात मेरे घर से टीवी को छोड़कर सारा सामान ले गए। इंस्पेक्टर ने हैरानी से पूछा, टीवी क्यों छोड़ दिया? क्योंकि टीवी तो मैं देख रहा था, भाई साहब ने बड़ी बहादुरी से कहा। आज सुबह सुबह मैंने न्यूज़पेपर में पढ़ा कि दोस्तों के साथ बातें करने से टाइम वेस्ट होता है, तो आज से न्यूज़पेपर बंद। साला दोस्तों पर उंगली उठाता है। No, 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 no. एक दुकानदार एक औरत को कपड़े दिखा दिखा कर थक गया। अंत में अपने गुस्से पर काबू रखते हुए आखिरकार बोला, मुझे अफसोस है कि मैं आपको कपड़े पसंद नहीं करवा पाया। औरत बोली, कोई बात नहीं, मैं तो वैसे भी सब्जी लेने निकली थी, आपकी दुकान में एसी चल रहा था तो रुक गई। No, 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 no. एक मास्टर जी को दिल का दौरा उस वक्त पड़ गया जब प्रैक्टिकल की कॉपी साइन करवाने वालों की भीड़ में घुसकर एक स्टूडेंट ने उनकी सारी प्रॉपर्टी अपने नाम करवा ली। No, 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 no. सिर्फ और सिर्फ 2 दिन सुबह उठकर टहलने के बाद इंसान सबको सुबह टहलने के फायदे गिनवाने लगता है। गोलू और मोहन आपस में बात कर रहे थे। गोलू मोहन से, यार कोई जोक सुना, पर वो सिर्फ एक लाइन का होना चाहिए। मोहन, सिर्फ एक ही लाइन का जोक?
गोलू: हाँ। मोहन: एक बुढ़िया छोटी उम्र में मर गई। No, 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 no. पत्नी: मैं रोज रोज की किचकिच से तंग आ गई हूँ, मैं आज मरने जा रही हूँ। पति: अच्छा ठीक है, यह लो डेयरी मिल्क चॉकलेट। पत्नी: यह क्यों? पति: इस खुशी के मौके पर कुछ मीठा हो जाए। मुझे माफ करना मेरे दोस्त, मैं तेरी खामोशी और बेचैनी को समझ नहीं पाया। मुझे तो अब जाकर पता चला जब भाभी जी ने बताया कि आज तेरी बेलन से कुटाई हुई है। कोरोना के टाइम जब फैक्ट्रियां बंद थीं तो कुछ नदियों का पानी साफ हो गया था। यदि चुनाव के माहौल में कुछ झूठे न्यूज चैनल बंद हो जाएं, तो देश का माहौल साफ हो जाए। देवरानी ने अपनी जेठानी को कॉल लगाया, खांसी की आवाज सुनी, तुरंत फोन काट दिया और बोली, उई माँ। जेठ जी ने फोन उठा लिया। No, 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 no. संता नौकरी के लिए कंपनी में इंटरव्यू देने गया। बॉस बताओ, वह कौन सी चीज है जिसमें 2 टायर लगे होते हैं? संता: बाइक। बॉस: नहीं, होंडा बाइक। चलो दूसरे सवाल का जवाब दो। उस चीज को क्या कहते हैं जिसमें 4 टायर होते हैं? संता: कार। बॉस: नहीं, मारुति कार। संता: सर एक सवाल मैं भी पूछना चाहता हूँ। बॉस: ओके पूछो। संता: उस चीज को क्या कहते हैं जो चारों तरफ से सफेद होती है और जिसके बीचों बीच काला अंडा होता है? बॉस: आँख। संता: नहीं, मनुष्य की आँख। हमारे देश में हंसी मजाक भी बिजली की तरह है, आधे लोगों के नसीब में है ही नहीं, क्या करें बेचारे। घर जाते हुए व्हाट्सएप देख रहा था, पड़ोस के घर में कब पहुंच गया पता ही नहीं चला। और आश्चर्य ये है कि उस घर की औरत ने चाय बना कर दी। सीरियल में ध्यान होने के कारण उसे भी पता नहीं चल पाया। आगे की कहानी सुनो। मैं चाय पी रहा था कि उसका पति घर आया और मुझे देखते ही सॉरी गलत घर में आ गया कहकर बाहर निकल गया। इंस्टाग्राम पर व्यस्त था जो बेचारा। परीक्षा पत्र का एक प्रश्न। यह वाक्य किसने किससे कहा? आपसे मिलकर खुशी हुई। उत्तर: खुशी की माँ ने खुशी के पिता से। पेपर चेक करने वाले ने नौकरी छोड़ दी है। लड़का: देखो मैं तुम्हारी जुल्फों के लिए क्या लाया हूँ। लड़की खुश होके: ओहो मेरे जानू स्वीटू, आई लव यू, मुझे भी दिखाओ। लड़का: उस तरह टकली करूंगा बंदरिया, मेरे भी जुए कर दिए तूने। तवे को कितना भी मांझ लो लेकिन स्टील का बर्तन नहीं हो जाएगा। इस बात का ब्यूटी पार्लर से कोई लेना देना नहीं है। दोस्तों वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।